अरे रुको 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 ट्रैक्टर रुको, कहाँ जा रहे हो इतनी आगे। देखो, अभी तुम अपनी ट्रॉली के ऊपर चढ़ा देते ट्रैक्टर को। देखो, लेकिन बच्चों देखो ये ट्रॉली कहाँ रखा हुआ है। अरे देखो, एक बहुत चौड़े से गड्ढे में रखा हुआ है ट्रॉली। देखो, अरे ट्रैक्टर तुम अभी ट्रॉली के ऊपर चढ़ा देते। देखो, तुम्हारा ट्रॉली तो एक गड्ढे में पड़ा हुआ है। देखो तो सही बच्चों, इसका ट्रॉली गड्ढे में पड़ा हुआ है। अरे लेकिन बच्चों देखो, यहाँ तो एक और ट्रैक्टर भी है। देखो, सुंदर सा एक और ट्रैक्टर। इसके आगे भी देखो बच्चों, एक गड्ढा है। और देखो, गड्ढे में ट्रॉली। ओहो वाह बच्चों, एक और ट्रॉली पड़ी हुई है गड्ढे में यहाँ पर। और देखो बच्चों, ये क्या, एक और। अरे बच्चों देखो, यहाँ तो एक और ट्रैक्टर है। और देखो उसके आगे, ओह वाह, एक गड्ढा हुआ है बच्चों, और उसमें ट्रॉली पड़ा हुआ है। और देखो बच्चों, रेड कलर का ट्रैक्टर, कितना अच्छा ट्रैक्टर है ना बच्चों। और देखो, इसके आगे भी एक गड्ढा है और उसमें भी ट्रॉली पड़ा हुआ है। ओहो बहुत बढ़िया। और देखो वहाँ पर भी एक ट्रैक्टर, उसके आगे भी एक ट्रॉली है। बच्चों देखो गड्ढे में, ओहो गड्ढे किसने किए बच्चों। अरे फावले रखा हुआ है बच्चों। ओ मिट्टी खुदाई करने वाले फावले रखे हुए हैं बच्चों गड्ढों के तो आगे। लगता है बच्चों गड्ढे किए हैं फावलों ने, और तभी ट्रॉली अपने अपने गड्ढे में जाकर के खड़ी हो गई है। तो बच्चों देखो, ये ट्रॉली इस वाले गड्ढे से मिट्टी ले जाना चाहती है, इसीलिए गड्ढे में आकर के खड़ी हो गई है। देखो, चलो इस ट्रॉली को बच्चों गड्ढे से बाहर निकालते हैं। बहुत बढ़िया। और इसके फावले की मदद से हम बच्चों इसकी ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे। वाह, ये देखो, और भरेंगे बच्चों। वाह, देखो ट्रॉली भर गया है। जाओ ट्रैक्टर, तुम्हारा ट्रॉली भर गया, तुम जाओ लेके। अरे वाह बहुत बढ़िया बच्चों, एक ट्रैक्टर तो गया। आप देखो, ये दूसरा वाला ट्रैक्टर लेकर जाएगा बच्चों मिट्टी यहाँ से। देखो, इस वाली ट्रॉली बच्चों देखो, ये वाले गड्ढे से मिट्टी लेकर जाएगी। चलो चलो। वाह, और देखो बच्चों, गड्ढे से मिट्टी भरेंगे। बहुत बढ़िया, ये देखो अच्छे से भर देंगे बच्चों खुदाई करके। वाह, ये भर गया मिट्टी। जाओ ट्रैक्टर, तुम्हारा भी ट्रॉली भर गया है, तुम भी लेकर जाओ अपना ट्रॉली। बहुत बढ़िया, गया बच्चों एक और ट्रैक्टर। आप देखो, इस वाले ट्रैक्टर का बच्चों मिट्टी भरने का बारी आ गया है। चलो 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 ट्रैक्टर जल्दी आ जाओ। अरे यहीं पर रुक जाओ, बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, इसको हम जोड़ेंगे ट्रैक्टर में। ओह वाह, जोड़ दिया। और बच्चों इसके फावले की मदद से हम यहाँ से मिट्टी खुदाई करके भरेंगे। बहुत बढ़िया, ये देखो। ओहो बहुत बढ़िया, और भरेंगे। वाह, ये भर गया बच्चों ट्रॉली। जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ जल्दी से फटाफट से। बहुत बढ़िया। आप देखो बच्चों, इस ट्रैक्टर का बारी है। चलो ट्रैक्टर, जल्दी से चलो फटाफट से। बहुत बढ़िया, इसका ट्रॉली निकालते हैं बच्चों। बाहर निकाल के बच्चों ट्रॉली को भी जोड़ दिया। और अब बच्चों इसी गड्ढे से हम ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे। वाह, ये देखो, बहुत बढ़िया। वाह, जाओ जाओ ट्रैक्टर, तुम्हारा ट्रॉली एकदम पूरा भर गया है मिट्टी से। अरे वाह,
आप देखो बच्चों, ये देखो, देखो इस वाले ट्रैक्टर को भी भेजते हैं बच्चों मिट्टी लेकर के। चलो चलो इसका ट्रॉली जोड़ देंगे। गड्ढे से बाहर निकाल दिया। आप बच्चों इसका फावला देखो कैसा है, इसी फावले से मिट्टी भरेंगे। वाह, ये देखो, अच्छे से भरेंगे। बहुत बढ़िया। वाह, और भरेंगे। बहुत बढ़िया। जाओ जाओ ट्रैक्टर, ले जाओ, तुम्हारा भी ट्रॉली भर गया है, जाओ। अरे वाह, देखा बच्चों, आज तो ट्रैक्टरों की ट्रॉलियों ने अपने अपने गड्ढों से ही मिट्टी ली है, पूरे खेत से मिट्टी नहीं ली। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।